अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। ये हमारे पास राजनपुर और बीतल नस्ल की बकरी क्रॉस, बहुत ही प्यारी बकरी प्रिंट में है। और ये माशाल्लाह देखें कितनी खूबसूरत है। जिस भाई को चाहिए वो हमारे व्हाट्सएप पर रब्ता करके ये उसको मिल जाती है। इसी तरह फिराएं, आगे करें थोड़ा। ये देखें कितनी प्यारी बकरी। ये एक सुबह सोई हुई है, लिहाजा देखो कितनी खूबसूरत बकरी है। ये देखो, थोड़ा चला के दिखाओ। ये देखें, जिस भाई को चाहिए ये जल्द से रब्ता करे और मिल जाएगी उसको। ये देखें इतनी बहुत अच्छी नस्ल की बकरी। ये एक सुबह सोई हुई है, राजनपुर और बीतल नस्ल की क्रॉस। नकोड़ा इसका देखें